एक कर स्टार्ट कर। यहाँ आप देख सकते हो इसका इंजन जो है ना ये मिशिंग कर रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा मिशिंग कर रहा है, इधर देख सकते हो आप। हाय फ्रेंड, तो आज हम काम करने वाले हैं टोयोटा का फॉर्च्यूनर गाड़ी है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, गाड़ी मॉर्निंग में गाड़ी यानी सुबह ठंडे में गाड़ी अगर स्टार्ट करेंगे तो बराबर गाड़ी बराबर स्टार्ट होता है और गाड़ी बराबर चलता है, कोई दिक्कत नहीं रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है। और इससे फिर गाड़ी जैसे आप 2 से या 5 किलोमीटर गाड़ी ड्राइव करेंगे उसके बाद में गाड़ी में मिशिंग और इंजन नॉकिंग का प्रॉब्लम आता है और पूरा वाइब्रेशन करने लगता है इंजन। ऐसा कोई इंजेक्टर काम ना करे, इस तरह का प्रॉब्लम है इसमें। और इसमें कोई चेक इंजन लाइट भी नहीं आता है किलोमीटर में, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैंने गाड़ी का ट्रायल लिया, गाड़ी गर्म हो गया, गर्म होने के बाद में ही गाड़ी में प्रॉब्लम आता है। तो पहले मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है। ओके, देख सकते हो मैंने स्कैनर को लगा के रखा हुआ है और पहले मैं आपको इधर पे गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये देख गाड़ी स्टार्ट है, गाड़ी पूरा अपना वाइब्रेट कर रहा है। यहाँ पे अपना सीट देख सकते हो कैसा ये वाइब्रेट कर रहा है पूरा। और यहाँ पे कोई इसके अंदर और यहाँ पर इसके क्लस्टर मीटर में देख सकते हो कोई चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। डोर का ओपन लाइट आ रहा है, हैंड ब्रेक का है और सीट बेल्ट का, फ्यूल का आ रहा है। और बाहर आपको इंजन दिखाता हूँ। इधर देख सकते हो इंजन कैसा पूरा ये मिशिंग कर रहा है, ये पूरा ऐसा कर रहा है। शायद कैमरे में बराबर क्लियर नहीं दिख रहा होगा, बट तो इसमें ये प्रॉब्लम है जो कि इसमें मतलब काफ़ी नॉकिंग करने लगता है। जैसा गाड़ी गर्म होगा वैसा नॉकिंग करेगा, मिशिंग काफ़ी ज़्यादा गाड़ी करेगा, जो कि इसमें ये प्रॉब्लम है। तो पहले मैं आपको इसमें स्कैन करके दिखाता हूँ फॉल्ट कोड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देख सकते कैसा ये पूरा वाइब्रेट हो रहा है, पूरा ये इंजन इसका काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। पूरा ये अंदर भी काफ़ी पूरा फील हो रहा है, पूरा हिल रहा है, मतलब कैसा वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा इसमें मतलब वाइब्रेशन है। तो इधर आप देख सकते हो, बाहर ऐसा कैमरे में बराबर नहीं मालूम पड़ेगा, शायद बराबर अपने कैमरे में नहीं बराबर मालूम गिरा होगा क्या, कैमरे में प्रॉपर शो नहीं करता है कभी कभी मिशिंग का। तो अभी यहाँ से अपन जाएंगे सीधा सिस्टम सिलेक्शन में और पावर ट्रेन को रीड करेंगे, इंजन फिर ओके करेंगे। गाड़ी अपना इधर स्टार्ट है और इसका जो ये आरपीएम का मीटर है ना, ये भी अप डाउन नहीं होता, फिर गाड़ी पूरा जर्किंग करता है। तो रेड द फॉल्ट कोड, तो यहाँ पे नो फॉल्ट कोड, कोई फॉल्ट कोड भी अपने को उसमें शो नहीं कर रहा है और ना ही कोई चेक इंजन लाइट आ रहा है। तो अभी इसको मैं मैनुअली चेक करूँगा, इसका इंजेक्टर मैनुअली चेक करूँगा। तो कैसे चेक करते हैं मैं बताता हूँ। इससे पहले अपने को इसका एयर कूलर जो है ना वो उसको खोलना रहता है, तो उसको मैं बाहर निकालता हूँ। एयर कूलर इंटर बाहर निकाला गाड़ी को। इसका भी हमने बाहर इंटरकूलर जो खोल दिया, अभी गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। तो गाड़ी स्टार्ट है ये। अभी वापस से मैं इसको रीस्कैन करूँगा तो सब फॉल्ट कोड दिखाएगा, जो कि इसमें हमने खोल के रखा है वो इसका इंटरकूलर। तो देख सकते हो ये जो फोल्ड है सब, तो इंटीग्रेटेड टेम्परेचर सेंसर का हो गया, मैनीफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर सेंसर का हो गया। इसका कपलर हमने ओपन किया हुआ है, इसके लिए अपने को फोल्ड आ रहा है। ये प्रॉब्लम नहीं है फिलहाल गाड़ी में, ये हमने खोला है इसका इंजेक्टर चेक करने के लिए। तो अभी इंजेक्टर का जो कपलर है ना, एक निकाल के हम चेक करेंगे कौन सा इंजेक्टर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। कभी कभी क्या होता है बहुत सारे केस में कि इंजेक्टर का प्रॉब्लम रहता है, तो अपने को स्कैनर में शो करता है कि 1 नंबर इंजेक्टर या 2 नंबर इंजेक्टर ओपन सर्किट या लो वोल्टेज सर्किट शो करता है। बट इसमें ऐसा कुछ नहीं शो कर रहा है। हो सकता है कि अपना इसका जो सेंसर यानी कॉइल है, कॉइल बराबर काम कर रहा है और जो इंजेक्टर जो होता है मैकेनिकल वो वर्किंग नहीं कर रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो इसमें मेरे को ऐसे ही कुछ लग रहा है जैसे कि इसमें मैकेनिकल यानी इंजेक्टर जो है वो वर्किंग नहीं कर रहा है, पर इसका सेंसर प्रॉपर काम कर रहा है इंजेक्टर का। तो अपने को इसमें ऐसे ही सेम प्रॉब्लम लग रहा है। तभी इसको मैं एक एक कपलर इसका निकाल के चेक करने वाला हूँ। और अभी मैंने जब इसको यहाँ पे ओपन कपलर किया तो यहाँ पे चेक इंजन लाइट भी आ गया, देख सकते हो। और गाड़ी अपना स्टार्ट है, तो ये मैं इसको चेक करने वाला हूँ। और यहाँ आप देख सकते हो इसका इंजन जो है ना ये मिशिंग कर रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा मिशिंग कर रहा है, इधर देख सकते हो आप। इसका भी एयर कूलर हमने इसका निकाल के रखा हुआ है बाहर, जो इधर देख सकते हो, चेक करने के लिए कि इसका कोई इंजेक्टर का ऊपर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और इसमें मिशिंग काफ़ी ज़्यादा है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा इंजन हिल रहा है।
तो अभी देख सकते हो, अभी क्या है, ये इसका हमने ये एयर कूलर निकाला तो बरोबर दिख रहा होगा कैसा ये मशीन कर रहा है गाड़ी पूरा, देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब गाड़ी वाइब्रेट कर रहा है। निकालो भाई इसका एक इंजेक्टर, 1 नंबर का निकालो। अंदर कर दो। हाँ, तो ये देख सकते हो हमने इसका 1 नंबर का इंजेक्टर बाहर निकाला हुआ है, जो कि सेम है, इसमें कोई मतलब चेंजिंग नहीं हुआ है और वैसे ही सेम मशीन कर रहा है। तो अभी इसका ये सब 2 नंबर का निकाल के चेक करेंगे। निकालो 2 नंबर का। हाँ दबाओ, बंद लगा दो। तो ये देख सकते हो गाड़ी अपना बंद हो गया। ये 2 नंबर का अपना काम कर रहा है और 1 नंबर का अपना काम नहीं कर रहा है। अभी इसको गाड़ी वापस से स्टार्ट करता हूँ। ऐसे ही स्टार्ट कर, इधर से ही गाड़ी स्टार्ट कर, पास कर, एक्सीटर मत दे। अब ये 3 नंबर का निकाल के चेक करता हूँ। पकड़ो जरा भाई, बंद हो गया। तो ये 3 नंबर का भी अपना काम कर रहा है, जो कि देख सकते हो गाड़ी इस पर भी अपना बंद हो गया। स्टार्ट कर गाड़ी वापस से। और अभी ये 4 नंबर का निकालता हूँ। जरा वार खींचो, काफ़ी जाम है। हाँ, तो अपना इसमें 4 नंबर का भी इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। इधर देख सकते हो, उसको हमने ओपन कवर किया हुआ है। और 1 नंबर का वापस से निकालता हूँ। जरा निकालो इसको भी। तो यहाँ देख सकते हो अपना ये 2 इंजेक्टर इसमें काम नहीं कर रहा है, 1 नंबर और ये 4 नंबर का। यहाँ पर देख सकते हो 2 नंबर 3 नंबर अपना काम कर रहा है और ये दोनों इंजेक्टर अपना काम नहीं कर रहा है। दोनों इंजेक्टर में अपने प्रॉब्लम है। एक्चुअली क्या है ना, इसका जो ऊपर का ये सेंसर है ना, ये प्रॉपर काम कर रहा है दोनों का, बट इसके अंदर जो मैकेनिकल वर्किंग होता है ना, तो वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। तो इसमें इंजेक्टर का प्रॉब्लम है। तो अभी इसका हम इंजेक्टर खोलेंगे और इसको टेस्टिंग भेजेंगे। अगर रिपेयर होएगा तो रिपेयर करके लेंगे, नहीं तो इसको अपने को दोनों को रिप्लेस करना पड़ेगा। 2 इंजेक्टर पे गाड़ी अपना स्टार्ट है। इधर देख सकते हो ये दोनों कपलर हमने ओपन रखा है। अगर ये इसमें से एक भी कपलर हम निकालेंगे तो गाड़ी बंद हो जाएगा। बंद कर गाड़ी। अब ये दोनों निकाल के स्टार्ट करूँगा तो स्टार्ट नहीं होगा। कोई एक भी निकालूंगा तो भी स्टार्ट नहीं होगा। निकालो, क्योंकि स्टार्ट होना चाहिए। मैं दिखाता हूँ कंफर्म करने के लिए। दबाओ खाली। हाँ, स्टार्ट करो गाड़ी। अभी स्टार्ट नहीं होएगा, खाली हाँ स्टार्ट करो। देख सकते हो कैसा। रहने दे, बंद कर। एक अभी कर स्टार्ट कर, बस कर। तो स्टार्ट ये नहीं हो रहा है। क्या है, एक ही इंजेक्टर काम कर रहा है, इसके लिए झटक रहा है काफ़ी। वापस से स्टार्ट कर। तो अभी कैसा फटाक से स्टार्ट हो गया। इसमें 2 इंजेक्टर काम कर रहा है, 2 इंजेक्टर नहीं काम कर रहा है। फिर आपने देखा है दोनों इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। तो अभी क्या, कभी कभी क्या डाउट होता है, हो सकता है कि अपना ईडीओ इसका जो इंजेक्टर का ड्राइवर होता है वो नहीं काम कर रहा हो, ये भी डाउट होता है। तो अभी इसका हम क्या करेंगे, दोनों कपलर का ना वोल्टेज हम चेक कर लेंगे। तो उसको कैसा चेक करते हैं मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में, जो देख सकते हो अभी आप। चलो वो वाला ये वाला निकालो। 4 नंबर का भी देख लेते हैं। 1 नंबर का बरोबर है। हाँ हेलो, बोल दो। एक कर, स्टार्ट कर। बरोबर है, लगाओ जरा। बॉडी में हाथ मत लगाओ, तो जंपिंग होता है, थोड़ा छूट जाता है। ए स्टार्ट कर। बस कर। नहीं स्टार्ट हो रहा ना एक निकालने पे। जब तक सेल मारो तब तक का स्टार्टिंग का पोजीशन ले रहा है, काम ही नहीं कर रहा है ना। चलो बस हो गया। चलो स्टार्ट कर एक बार। तो इस तरह इसका वोल्टेज आप चेक कर सकते हो। जैसे अभी हमने इसको चेक किया तो इसके 2 में प्रॉब्लम है। तो अपना ये वायरिंग एकदम बरोबर है। इसमें अपने को जो करंट आना चाहिए, करंट आ रहा है दोनों में। खोलो।
तो इसका इंजेक्टर अभी हम इसको बाहर निकाल रहे सब। तो ये सारे इंजेक्टर का ये सील होता है ना, इसको ऐसा निकालना रहता है। ये इधर देख सकते हो, ये अगर ये नहीं निकालेंगे तो टूट जाएगा ये, फिर ऑयल लीकेज का प्रॉब्लम आने लगेगा। तो ये इस तरह ये बाहर आता है, चारों ऐसा आएगा। अब इसलिए अपना टाइपिट कवर का 10 का बोर्ड खोल के इसे ऊपर बाहर आ जाएगा पूरा। ये साइड का हमने पूरा खोल दिया हुआ है। बहुत देना बॉन्ड लगाया हुआ है इसमें। दिमाग इसका दिमाग सही नहीं है, हैंग ओवर हो गया। मार्किंग मारा हुआ है आप पहले कर दो। बस गरम है ना, गरम ही रहेगा ना, तो गरम गाड़ी में खोलोगे तो। हेलो, हाँ निकाल लो, डाल दो टाइपिट कवर के ऊपर। क्या है, पानी है क्या ये? ग्रीस लगा हुआ है। तो अपना जो इंजेक्टर है ना, ये अपना काम कर रहा है सेंसर, बट ये मैकेनिकल जो है ना, ये इधर पे ये नहीं काम कर रहा है। तो अगर ये इसमें प्रॉब्लम रहता है तो अपने को फॉल्ट कोड आता है इसके अंदर में, क्योंकि फॉल्ट कोड अपने को कुछ भी नहीं आ रहा है, ओपन सर्किट का भी नहीं आ रहा है, लो वोल्टेज का नहीं, कोई भी इसमें अपने को प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। इंजेक्टर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम अपने को दिखा भी नहीं रहा है इसके अंदर में, तो अपने को इसमें प्रॉब्लम है। तो 1 नंबर और 4 नंबर हमने खोला हुआ है अभी। इसका वाइसर अंदर ही है, ग्रीस लगा हुआ है, काम हुआ है गाड़ी का। एक नंबर और 4 नंबर का ही था ना, तो लो बोल भाई, चलो खोलो। इसका सब पे मार्किंग मारा हुआ है ना? नहीं, तो किसमें का निकाले थे वाइसर? चारों ये वो सेम ही दिया, वही दिया है, वैसे ही दिया है। लाओ डाल देता हूँ, चारों वाइसर नया डाल देते, क्योंकि नया आया हुआ है, प्रेस हो गया रहेगा। तो ये चारों इंजेक्टर हमने इसका सर्विस करा लिया। इसका 1 नंबर और 4 नंबर का जो था ना, अंदर का जो इसका डिटेल होता है ना, अंदर मैकेनिकल जो वर्किंग करता है ना, वो पूरा जाम हो गया था 1 और 4 का। बाकी 2 3 का अपना सही था, लेकिन हमने चारों इसका सर्विस करा लिया है। अभी चारों अपना ये ओके है। अभी इसको हम फिटिंग करने जा रहे हैं। कितना 2 नंबर है ना ये? हाँ, हमने इधर मार्क मारा हुआ था। ये इसका 2 नंबर है। ये अपना 1 नंबर का है। इधर 3 हमने इधर पे इसको इंस्टॉल कर दिया, देख सकते हो। 1 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर। इसका 1 नंबर है। तो ये अपना चारों इंजेक्टर इसमें हमने इसको इंस्टॉल कर दिया। इस तरह इसको फिटिंग करना रहता है। अभी इसका ये फीडबैक रिटर्न लाइन का लगाएंगे इधर से, ये वाइसर इसका लगा के। ये रहता है इसका, देख सकते हो। इसको हमने ऐसे ही खोल लिया था, इसका पाइप नहीं निकाला था, ज़रूरत भी नहीं निकालने का। और इस तरह ये लगता है। क्या कर रहा है फिर में? तो जल्दी कैसे आ गया था? तो इसके ये चारों वाइसर हमने इधर लगा दिया, इधर देख सकते हो। इसके 4 बोल्ट, इसको टाइट करेंगे। और ये इसका इंजेक्टर का ये ब्रैकेट है, जो इंजेक्टर को पकड़ के रखता है, नहीं टाइट। इसके ऊपर इंजेक्टर ये टाइट होता है। मतलब ऐसे खराब जाएगा।
फुल टाइट करना सब फुल टाइट मारना, जो मारना, हाँ सब फुल करना, रिटर्न नहीं खोलने का। तो इसका भी हमने एयर निकाल दिया चारों इंजेक्टर से इधर से। तो अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। करे स्टार्ट का। स्टार्टिंग इसका एकदम बरोबर इधर देख सकते हो। अभी मैं इसका ये पहले इंजेक्टर के साथ निकालने पे गाड़ी पूरा मिशिंग कर रहा था, काम नहीं कर रहा था। मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ इंजेक्टर। ये इंजेक्टर के साथ भी मिशिंग कर रहा है। ये पहले ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा था, जो कि अभी ये काम कर रहा है। बंद कर गाड़ी, अब स्टार्ट कर। देख सकते हो अभी ये बराबर है एकदम। ऐसा भी मैंने इसका इंजेक्टर निकाला और पूरा मिशिंग कर रहा था गाड़ी। अभी एकदम ये परफेक्ट है। तो पहले इसका दोनों 1 नंबर 4 नंबर निकालने के बाद भी ये गाड़ी वैसे ही मिशिंग कर रहा था सेम। तो इधर देख सकते हैं अभी अपना ये प्रॉब्लम पूरा सॉल्व हो चुका है। जो कि इसमें जो ही प्रॉब्लम था, इंजेक्टर का प्रॉब्लम था, इंजेक्टर को हमने रिपेयर कराया। अभी ये तो इसका भी ये पूरा हम फिटिंग कर रहे हैं। इसका ये इंटरकूलर है जो ये तो इसका हमने इंजेक्टर वगैरह सब फिटिंग तो कर ही दिया है। और एक्चुअली क्या है ना, इसका डीजल फिल्टर भी हम चेक करने वाले हैं कि डीजल फिल्टर का क्या कंडीशन है। तो देखते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम ना 2 से 3 बार हो चुका है। पहले भी 2-3 मैकेनिक इसमें परेशान हो चुके हैं गाड़ी में। तो इसमें एक्चुअली अपने को दिख रहा है फ़िल्टर चेंज किया हुआ है, देख सकते हो, जो कि यहाँ पे देख सकते हो फ़िल्टर तो अपने को चेंज किया हुआ है। फ़िल्टर भी इसमें कोई ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, देख सकते हो, हल्का फुल्का है इधर पे। तो फिर भी इसका जो डीजल फिल्टर है ना, इसको हम रिप्लेस करेंगे। और मैं इसका आपको डीजल दिखाता हूँ। तो डीजल देख सकते हैं, काफ़ी क्लीन है डीजल। तो यहाँ पे डीजल देख सकते हो। एक मिनट, कभी कभी क्या होता है डीजल में प्रॉब्लम रहता है, तो भी ऐसा अपने को प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और कुछ इसकी डीजल तो एकदम क्लीन अपने को दिख रहा है, पर इसके डीजल में अपने को कुछ अलग तरह का प्रॉब्लम लग रहा है। क्योंकि ये गाड़ी पहले भी 2 से 3 जगह से गाड़ी होके आ चुकी है। जैसे कि कहना है मतलब गाड़ी का, कस्टमर का, कि ये गाड़ी का जब भी इंजेक्टर हम सर्विस कराते हैं उसके बाद में गाड़ी 2-4 किलोमीटर गाड़ी बराबर चलता है। उसके बाद में चलने के बाद में टक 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 करके नॉकिंग का आवाज़ आएगा पहले, फिर गाड़ी काफ़ी मिशिंग करेगा, यानी इंजन काफ़ी अनबैलेंस होएगा, मिशिंग करके कड़कड़ करके गाड़ी बंद हो जाता है। फिर कभी ठंडा हुआ गाड़ी, ठंडा में फिर मारेंगे, फिर स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी इसमें यही सब प्रॉब्लम है। तो इसका इंजेक्टर हमने क्लीन करा लिया है कि आपने देखा है इसमें 2 इंजेक्टर जो काम नहीं कर रहा था। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका डीजल फिल्टर भी चेंज करेंगे और इसका डीजल भी चेंज करके देखेंगे। क्योंकि इससे पहले भी हमने ट्रायल लिया तो सेम यही प्रॉब्लम आया। गाड़ी रनिंग जैसा किया हमने, तो गाड़ी कड़कड़ा करके मिशिंग किया और फिर गाड़ी बंद होने लगता है। जो कि हमने आपको स्टार्ट गाड़ी में भी दिखाया है, गाड़ी के साथ 2 इंजेक्टर काम नहीं कर रहा था, इसमें यही प्रॉब्लम है। फिर अगर कुछ टाइम बाद गाड़ी चलाएँगे तो बराबर चलेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका डीजल फिल्टर चेंज करेंगे और डीजल ये चेंज करेंगे। भले डीजल अपने को अच्छा दिख रहा है, पर इसका स्मेल कुछ अलग टाइप का आ रहा है, ऐसा लगता है डीजल में कुछ मिक्स है। तो हम इसका डीजल फिल्टर और डीजल चेंज करेंगे। ओके, तो इसका ये डीजल फिल्टर है, जो हम इसमें डीजल फिल्टर इसका चेंज कर रहे हैं, जो कि आप देख सकते हो। तो इसमें हमने ये दूसरा डीजल फिल्टर जो इसमें हमने ऐड किया, अभी देख सकते हो। तो इसको अभी हम फिटिंग करते हैं और फिर ये पंप करके इसका डीजल, ज़्यादा डीजल भी गाड़ी में नहीं है कि एम्प्टी लाइट भी आ रहा होगा, 6-7 लीटर डीजल, 7-8 लीटर डीजल होगा, ज़्यादा होगा भी नहीं। तो पंप करके और डीजल हम बाहर निकाल लेंगे यहाँ से, फिर इसका टाँकियों की खोल के हम क्लीन कर लेंगे। तो मैं इसमें डीजल फिल्टर तो चेंज कर दिया हूँ, जो कि यहाँ आप देख सकते हो पुराना डीजल फिल्टर है। ये भी डीजल फिल्टर अपने को सही दिख रहा है, इसमें कुछ कचरा वगैरह है नहीं, फिर भी हम चेंज कर रहे। तो ये डीजल फिल्टर इसका हम रिप्लेस कर रहे, जो कि आप देख सकते हो। तो ये देख सकते हो। तो इसको भी करते हैं टाइट। तो ये इसका डीजल फिल्टर हमने चेंज कर दिया और इसका ये कट वगैरह भी हम लगा देंगे इसको। और ये इसका पुराना डीजल फिल्टर है, ये रिंग है इसका।
यहाँ आप देख सकते हो। और इसका डीजल फ़िल्टर हमने रिप्लेस किया और इसका डीजल पूरा जो है ना, पूरा डीजल भी खाली किया और ये सब पाइप वगैरह में हवा मारे क्लीन करके लिया है और टाँकी वगैरह सब खोल के हमने क्लीन किया है, क्योंकि डीजल में प्रॉब्लम आता है। एक बार पहले इसे हमें इनोवा में भी आया था प्रॉब्लम, तो उसका डीजल हमने रिप्लेस किया था। वो गाड़ी काफ़ी स्मोक करता था और इंजन कड़कड़ करके आवाज़ करता था। तो बाहर का आउट ऑफ साइड का कभी डीजल में प्रॉब्लम आ जाता है। तो अभी इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी ये गाड़ी को हम स्टार्ट करेंगे। सब अपना फिटिंग कंप्लीट हो गया है और तो इसको स्टार्ट करेंगे और गाड़ी को गर्म करेंगे, क्योंकि गर्म होने के बाद में गाड़ी में प्रॉब्लम आता है। गाड़ी का स्टार्टिंग एकदम बराबर है, क्योंकि ये गाड़ी अपने पास दूसरे गैरेज से आया हुआ है। क्योंकि इसमें बहुत बार परेशान हो गए वो से मैकेनिक लोग। उनका कहना है क्या, अभी हम इसका अपने को हेड खोलना पड़ेगा, हेड खोल के देखना पड़ेगा। उन्होंने कस्टमर को ऐसा उन्होंने कहा, तो कस्टमर ने माना किया, बोलता नहीं ठीक है हेड आप नहीं खोलिए, पहले कहीं और दिखाते। तो ऐसा मतलब कैसा ना रेफरेंस के थ्रू यहाँ पे हमारे पास उन्होंने आए हैं। तो इसको भी हमने चेक किया, तो इसमें इंजेक्टर का अपने को सामने इंजेक्टर का प्रॉब्लम दिखा रहा है कि इंजेक्टर एक नंबर 4 नंबर इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। तो उनका कहना कस्टमर का कि ये ऐसा प्रॉब्लम ही हमें आ रहा है, जो कि सर्विस करने के बाद में गाड़ी चलता है बराबर, और जैसे 2 से या 4 किलोमीटर चलाएंगे गाड़ी जैसे ही अपना यहाँ पे गर्म होएगा, टेम्परेचर पे जाएगा, वैसे ही ये प्रॉब्लम वापस से अपने को आ जाता है। इंजेक्टर फिर नहीं काम करता है। ये प्रॉब्लम अपने को बार बार आ रहा है। तो हमें भी ज़रा ऐसा मतलब एंटीक प्रॉब्लम लगा। हमने भी एक बार इसको क्लीन करके वापस से फिट कराया, फिर ट्रायल मारा, तो अपने को फिर वही सेम प्रॉब्लम आया। उसके बाद में फिर हमने इसका डीजल फिल्टर वगैरह हमने पहले भी चेक किया था, तो अपने को सब डाला हुआ दिख ही रहा था। तो फिर इसको हमने वापस से सर्विस में इंजेक्टर भेजा और सर्विस करा के सर्विस में इंजेक्टर भेजा, सर्विस करा के हमने लाया इंजेक्टर। तो इंजेक्टर वाले का भी कहना यही था, इसमें कुछ मेटल वगैरह कुछ कचरा दिख नहीं रहा है। तो एक बार हम सोचे कि हमने सोचा कि एक बार डीजल इसका चेंज करके देखते हैं। तो उसका डीजल और डीजल फिल्टर हमने वापस से रिप्लेस किया और फिर गाड़ी का अभी हम ट्रायल लेते हैं और ट्रायल लेके फिर आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है, आपस से अपने को मशीन का प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और एक बात तो ये है कि इसमें प्रॉब्लम आने के बाद में इंजन इतना मिसिंग करता है और 2 इंजेक्टर बराबर काम ही नहीं करता है, फिर भी इसमें कोई चेक इंजन लाइट भी नहीं आता है। तो अभी मैं इसको एक टेस्ट ड्राइव लेता हूँ, गाड़ी को गर्म करता हूँ। ओके, तो ये फाइनल पूरा अपना गाड़ी फिटिंग हो गया, इधर देख सकते हो एकदम परफेक्ट है ये। गाड़ी तो हो रहा कितना 50 के आसपास हो गया टेम्परेचर इसका। बंद कर दे, देख पाना बिना नहीं है ना, चल बंद कर दे। इसका लेता हूँ अभी टेस्ट ड्राइव में, एकदम बराबर चल रहा है भाई। तो यहाँ पर देख सकते हो अभी अपना कार एकदम परफेक्ट चल रहा है ये, और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें जो प्रॉब्लम था इसका डीजल का प्रॉब्लम था, यानी ख़राब डीजल इंजन की बर्बादी समझिए। तो हमने इसका डीजल रिप्लेस किया और अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। हम भी इसमें काफ़ी परेशान हुए, डायरेक्ट ऐसा हो नहीं गया। काम होने के बाद में लगता है काफ़ी इजी है, बट इजी नहीं रहता कोई भी चीज़। तो हमने भी इसको 1 से 2 बार सर्विस कराया, फिटिंग किया, सेम वही प्रॉब्लम आ रहा था। उसका वीडियो हमने नहीं लिया उसका, बट अपने साथ में ऐसा प्रॉब्लम हुआ है। तो इसका डीजल भी हमने जब रिप्लेस किया और इंजेक्टर वाले ने बोला एक बार डीजल आप चेंज करिए, देखने में डीजल में कोई प्रॉब्लम लग नहीं रहा था, तो डीजल चेंज किया।